हेलो गाइस, तो आज मैंने मीशो से कौन सा प्रोडक्ट मंगवाया मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए गाइस, ये है स्टीमर इनहेलर और फेशियल स्टीमर भी है ये। और ये छोटे बच्चों के लिए और बड़ों के लिए सबके लिए यूज़फुल है। तो इसके अंदर हम इसको लगाएंगे। देखिए गाइस, शैम्पू लगा सकते हैं डायरेक्ट ऐसे। पानी यहाँ से क्यों डाल दो, इसमें डालना होता है अंदर, इसके अंदर मत डाल देना कभी ऐसे। वो डालो बस, ऑन करो। तो गाइस देखिए, हमने आपको लाइव दिखा रहे हैं कि हमने पानी डाला इसमें, फिर हमने स्विच ऑन किया और देखिए अब स्टीम बन रही है। तो सर्दियों में बच्चों को बड़ों को सबको कोल्ड हो जाता है, तो हमें ऐसे स्टीम हम ले सकते हैं। ये देखिए गाइस, इसमें विक्स भी डाल सकते हैं। ये आपको लाइव दिखा रही हूँ मैं। बहुत अच्छा प्रोडक्ट है गाइस, सिर्फ 200 रुपये में। और क्या चाहिए आपको। मीशो का इतना यूज़फुल और इतना अच्छा प्रोडक्ट है ये, मुझे तो बहुत ही पसंद आया। क्योंकि हमें भी कोल्ड हो जाता है, बेटे हैं उनको भी कोल्ड हो जाता है। तो गाइस, ये वाला प्रोडक्ट तो मंगाना बनता है। और ये देखिए, अगर आप घर में फेशियल कर रहे हैं तो आप ये लगाकर, और मैं आपको दिखाती हूँ लगा के। तो गाइस देखिए, ये मैंने हटा दिया है स्टीम वाला जो हमें कोल्ड के लिए। अब ये फेशियल के लिए हमें यूज़ करना है। तो देखिए, यहाँ से इसको यहाँ से जोड़ेंगे और यहाँ से मैंने ऑन कर दिया बटन। तो देखिएगा, इस अभी फेशियल के लिए भी और कोल्ड के लिए भी। तो गाइस ये देखिए, ये फेशियल के लिए भी कितना अच्छा है। देखिए स्टीम बन रही है, मैंने पानी डाला है। तो इसको ऐसे करके हम फेस पे भी स्टीम ले सकते हैं। वाह, यूज़फुल प्रोडक्ट, ओनली 200, सिर्फ 200 रुपये में मंगवा लीजिए। बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। अब मैं नेक्स्ट वीडियो दिखाऊंगी कि मैंने कौन सा प्रोडक्ट मंगवाया है। मैंने अभी और भी मंगवा रखे हैं, तो देखिएगा ज़रूर वीडियोज़ को।